ले आ चाबी और लगा स्टार्ट कर। आगे तो नहीं चली ने ना आगे यानी ना जा गई कैसी चाबी है क्या लांडो गालू थारी की चाबी जान कौन के गाड़ी की चाबी किसकी आवे यार? इज्जत तो बोल ले यार, तू लैंड खरीद ली तो 8,000 में यार आ रही तो 8,000 के तो तुम थे सर लैंड स्टेप ने खोलू सर चेक लगाऊं लगाना पड़े कलासी को काम है वो सब। तेरी कोई बात नहीं लैंड बताना चाबी लगा बतावे ना लगा आवे फिर चाबी बता दे। चाबी का मैं टाटा की चाबी कैसी है देख टाटा को लिचोड़ हो गई हाँ जैसा की आके गाइडिया इससे ला ली थे गांड पे लाद की देर भगाओ मैं पे जाऊंगा उतर जा रहा है भाग डुब का लंडे। हाँ कलस 20 पहली तो लंडी में तो घेर ही 8 है तो 8 घेराओ गाड़ी में धारी अकल आंडो गालू पहली बार बैठो कहीं। हाँ चालवा दे आराम आराम ठीक है ठीक तो उठ ही नहीं रही है याको बोर्डो उठे ईशान के दारी अक्कल लांडो गालो थारी डमरा का मुंह बात बता भाई जरूरत पड़ना पे दूल्हा गाड़ी छोड़ वाजा भाग गांड पे लात की देर भगाओ कहीं तू गाड़ी का लंडी का गाड़ी कब क्यों तू ईशान गड्ढे ई को थे ताकि बस थाने थेस दे तू ताकि कैलेंडर गालू ताकि ने थे सर तो देना मां पड़ा कैलेंडर गालू तो मोल ले ली तो मैंने दीजिए 8,000 रुपए यूं थोड़ी अब की तो थे थोड़ी कर गाड़ी देखिए कैलेंडर 300 बोल बस जरूरत कोने देना लीजिए ठीक है भाग तू गांड पे लात की देर भगाऊला बहुत ठीक है कम हो जोड़ आवले ना आवले और दिन गांड फाड़ू ले गाड़ी वाड़ी काचा छोड़ दूला मादे